ये न्यू में भी आपके पास होते हैं? न्यू में, ओरिजिनल में हर चीज़ बड़ी है। ठीक हो। लगाना लगाना ये ठीक है। और ये जो है ये वाले कौन से हैं? ये पीपी वाले। ये वाला क्या प्राइस है इसकी? इसकी 400, उसकी 450। इसकी 400। ठीक हो। और ये जो बड़े बड़े हॉर्न ये वाले ट्रक वाले भी जाते हैं, बस वाले हॉर्न? इधर आओ। यार ना लोड ले रहा है। ठीक है। ठीक है। ठीक हो गया। इसकी क्या प्राइस है? इसकी 1650। 1650। ठीक हो।